हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे गोरीपुर फ्लोड के बारे में, जहाँ जहाँ पे पानी हुआ था। गोरीपुर का जो नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे के सामने लोगों का घर डूब गया है। यहाँ पर रास्ते पर घर बनाकर लोग रह रहे हैं, ये देख सकते हैं आप लोग इस वीडियो में। यह वीडियो आपका जो है नेशनल हाईवे के पास जो था वो वीडियो, और ये नर्सिंग होम के ऑपोजिट साइड में विद्या मंदिर के सामने, और ये बिना मंदिर के सामने जो है रास्ता है वहाँ पर, ये हरिसभा में, गोरीपुर हरिसभा के सामने। और ये गोरीपुर का गर्दन नदी है, पूरा भर गया है 2-3 फुट, और बढ़ने से 2 नंबर वार्ड के रास्ते के ऊपर से 2 नंबर वार्ड पूरा नदी के पानी से भर जाएगा। और नेक्स्ट फुटेज जो है वहाँ गोरीपुर का स्विच गेट है, जहाँ से आपको पानी पास करता है। देख सकते हैं यहाँ पर कितना स्पीड है पानी का, और यहाँ पर लोग मछली पकड़ रहे हैं, देख सकते हैं आप इस वीडियो में। देखिए बहुत ही ज़्यादा स्पीड है, आप लोग जल की देख सकते हैं आप कैसे आप पिकअप है कितना। और ये गोरीपुर का 4 नंबर वार्ड है, और ये है आप लोगों का गोरीपुर का जो दिगीधर पारा है वो साइड है। इस साइड में पूरा पानी भर गया है, दिगीधर पारा, पालपारा और कालीबाड़ी के जो रास्ते के उस पार जो घर है, सब लोगों के घर पानी में डूब गए हैं। उस साइड में देख सकते हैं आप, सब जगह पर पानी ही पानी है। आप लोगों के लिए, गोरीपुर के लोगों के लिए एक खुशखबरी है, पानी आज से कम रहा है, 4 इंच 5 इंच कम गया है पानी। और 2-3 दिन में पानी पूरा सूख जाएगा और आप लोग अच्छी तरह से रह पाएंगे। और ये जो आप नेक्स्ट फुटेज देखेंगे, रेलवे क्रॉसिंग के पास से जो हाईवे है, वहाँ से रास्ते के ऊपर से पानी जा रहा है। और ये गोरीपुर का 4 नंबर वार्ड है। 4 नंबर वार्ड गोरीपुर का 4 वार्डों में पानी घुस गया है, लेकिन 2 नंबर वार्ड का जो नमस्ते पारा है वहाँ पर अभी तक पानी नहीं आया था। और गोरीपुर हॉस्पिटल में भी पानी घुस गया है। भाई लोग वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करो, और चैनल को सब्सक्राइब करो, और बेल आइकन को जरूर दबाना भाई लोग। ये हरिसभा के सामने, हरिसभा जो मंदिर है वहाँ का। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। भाई लोग, बहन लोग, सब मेरे वीडियो को शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से।